हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आयशा और आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। ये ग्रेवी की कंसिस्टेंसी जितनी सिल्की और स्मूथ है, उसी तरह हमें चिकन भी बिल्कुल सॉफ्ट गलाना है। ऐसा रेशमी चिकन बनाने के लिए हमें लेना है 750 ग्राम चिकन। और चिकन के पीसेस जो हमें लेने हैं अप्रॉक्सीमेट सेम साइज़ के लेने हैं, कुछ बड़े पीस कुछ बिल्कुल छोटे पीस। तो इसमें क्या होगा, चिकन हमें गलाना तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन कुछ पीसेस बहुत गल जाएंगे और कुछ फिर कम गलेंगे, तो मज़ा नहीं आएगा। तो इसलिए लेग पीस को मैंने रख दिया है बाजू, और अब इस चिकन को हम बहुत ही अच्छे से साफ़ करने वाले हैं। अब ये जो एक्स्ट्रा फैट दिख रहा है उसे हम निकाल लेंगे, और जितना हो सके चिकन को हमें साफ़ कर लेना है, क्योंकि ग्रेवी हम बहुत रिच बनाने वाले हैं। तो एटलीस्ट ये फैट हम अवॉइड कर सकते हैं। एनिमल फैट जब भी हमारे बॉडी में डिपॉजिट होता है तो उसे बर्न करने के लिए हमें कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो लेग पीस तो हमने रख दिया है बाजू, अब हम नेक पार्ट ऐड करेंगे और नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। अब हमें चिकन को कर लेना है मैरिनेट, और जितना देर ये मैरिनेटेड रहेगा उतना उसमें टेस्ट ज़्यादा आएगा। मैरिनेशन के लिए हमें लेना है 100 ग्राम टोमेटो प्यूरी। यहाँ पर मैंने टोमेटो प्यूरी क्यूब्स अपने घर में बना कर रखे हैं, मैं वही यूज़ कर रही हूँ। आप मार्केट से भी ला सकते हैं टोमेटो प्यूरी, उससे भी टेस्ट अच्छा आएगा। लेकिन अगर इसके बदले आप टोमेटो यूज़ कर रहे हैं तो आपको उसे पीसना पड़ेगा, और प्यूरी की कंपैरिजन आप उससे नहीं कर सकेंगे। प्यूरी से टेस्ट और टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। ये क्यूब्स हमने फ्रीज़ किए हुए लिए हैं। इसे अगर थोड़ा देर बाहर रख लेंगे तो ये खुद ब खुद पिघल जाएंगे, लेकिन हमें 50 ग्राम काजू पीसने हैं, तो उसके साथ मैंने टोमेटो प्यूरी क्यूब्स डाल लिए हैं। साथ में डाला है 1 टेबलस्पून नमक, और हमें डालना है 3 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर। नमक और मिर्च की क्वांटिटी आप थोड़ी आपके टेस्ट के हिसाब से भी एडजस्ट करिए, लेकिन अदरक लहसुन पेस्ट तो आपको बस 2 टेबलस्पून ही लेना है, और गरम मसाला पाउडर डालना है आधा टेबलस्पून। अब एक सीक्रेट है, चिकन को हमें बिल्कुल रेशमी बनाना है, तो इसके लिए हम 1 टेबलस्पून अनारदाना लेंगे इसे टेंडराइज करने के लिए। इसे भी मिक्सर में डालकर एक फाइन पेस्ट बना लेंगे, और अब हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। ऐसे तो चिकन बड़ी आसानी से गल जाता है, लेकिन हमें चिकन का टेक्सचर जो है रेशमी बिल्कुल सॉफ्ट करना है। तो इसके लिए मैंने रॉ पपाया तो नहीं, लेकिन अनारदाना यूज़ किया है। आप चाहे तो रॉ पपाया भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसकी इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब थोड़ा सा फोक से इसे पोक भी कर लेंगे, ताकि सारा मैरिनेशन इसमें अच्छे से लग जाए। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं, मैरिनेट करने से पहले चिकन को थोड़े से कट्स लगा लें, तब भी उसमें ग्रेवी बहुत अच्छे से चली जाएगी। और अब चिकन को करने देते हैं हम रेस्ट, और तब तक 4 अनियन को हम बिल्कुल बारीक स्लाइस कर लेंगे, और इसे इस तरीके से गोल्डन ब्राउन तल लेंगे। प्याज तो हमने ब्राउन कर ली है। अब पैन में जो तेल है उसमें सिर्फ 30 ml तेल हम पैन में रहने देंगे, और बचा हुआ तेल हम अलग से निकाल लेंगे। हो सके तो कम तेल में ही प्याज ब्राउन करें। अब डिश के लिए हमारे 30 ml तेल काफ़ी होगा, क्योंकि इसमें हमें बहुत सी चीज़ें ऐड करनी है, जिससे कि हमारी डिश काफ़ी रिच होने वाली है। अब इस प्याज को भी हमने बिल्कुल बारीक पेस्ट कर लिया है। ये पेस्ट भी देखिए बिल्कुल स्मूथ है। इसे भी हम अब पैन में ऐड कर लेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, और इसे ढककर एक 10 मिनट के लिए पकने देंगे। धीरे धीरे सारा तेल इसमें अलग होता जाएगा। ग्रेवी का कलर देखिए बिल्कुल हल्का है, लेकिन लुक बहुत ही क्रीमी है। जैसी जैसी ये पकती जाएगी इसका तेल अलग होता जाएगा और कलर भी चेंज होगा। ग्रेवी काफ़ी थिक लग रही है, तो इसमें 1 कप पानी डालेंगे, और फिर अच्छे से पलटकर और 10 मिनट के लिए इसे पकने देंगे। चिकन देखिए बहुत ही अच्छे से गल चुका है। अब इसमें हमें क्रीम ऐड करनी है। अगर आपके पास मार्केट से लाई हुई क्रीम नहीं है तो कोई बात नहीं, घर में ही दूध पर से एक आधा बाउल मलाई ले लेंगे हम। इसमें एक 60 ml दूध मिलाकर 5 सेकंड के लिए मिक्सर में से घुमा लेंगे। इसे हमें बिल्कुल स्मूथ कर लेना है। जस्ट बाउल में इस तरीके से निकाल कर इसे बीट करके हमें ऐड नहीं करना है ग्रेवी में, क्योंकि ग्रेवी हमने बहुत ही स्मूथ बनाई है, तो क्रीम भी हम बहुत स्मूथ करके डालेंगे। और इसे ऐड करने से पहले चेक कर ले कि चिकन अच्छे से गला हुआ हो, क्योंकि इसे ऐड करने के बाद हम ज़्यादा देर गैस की फ्लेम ऑन नहीं रखने वाले हैं। और एक ख्याल हमें रखना है कि जब भी हम क्रीम या दूध ऐड करें
तो वो रूम टेम्परेचर पे रहे, क्योंकि ग्रेवी हमारी गर्म है। कभी भी याद रखें, ठंडे में ठंडा ऐड करना रहता है और गर्म में गर्म। क्रीम और दूध मैंने ऐड कर ली है, इसलिए मैं इसे लगातार चलाते रही हूँ। थोड़ी देर में इसमें से तेल बाहर आना शुरू हो जाएगा और चिकन भी देखिए बहुत ही अच्छे से गल चुका है, रेशा अलग हो चुका है चिकन का। और अगर आपको ग्रेवी बहुत थिक लग रही है इस टाइम पे, तो इसमें हम आधा कप पानी डालकर कटा हुआ हरा धनिया और कटा हुआ पुदीना डालेंगे और गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। हमारा रेशमी चिकन बहुत ही लजीज बना है और इसे आप पराठे के साथ खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगता है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी, तो इसे लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर ले। साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि मैं खुद आपसे कनेक्ट हो जाऊँ। तो फिर मिलते हैं अगले नए रेसिपी के साथ। तब तक टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।